वाओ, ये तो मुन्नू है। वाओ, ये मुन्नू का भाई, ये भी चुन्नू है। चलो चलो। अरे ये क्या, ओ नो, बेबी को तो शेर खा रहा है। चलो चलो, बेबी को बचाते हैं। वाओ, चलो चलो, बेबी के भैया को बुलाते हैं। चलो बेबी के भैया, चलो चलो चलो, छोटे बच्चे को बचाओ। वाह, चलो चलो। वाह, बंदूक बंदूक से तो शेर को उड़ाएंगे, शेर को मारेंगे। वाह, चलो शेर को गोली लगाते हैं। वाह वाह, चलो चलो, शेर को साइड में गिरा दो, मार दो। चलो, याओ, शेर मर गया। वाह वाह, शेर मर गया। चलो इस शेर को भी मारते हैं। वाह, ओ दोनों शेर को मार गिराया। वाह, बेबी तो बच गया। ओ नो, बेबी तो रो रहा है। चलो चलो, बेबी को चीजी दिला के लाते हैं। चलो, वाह वेरी नाइस, बेबी को चीजी दिलाएंगे, बेबी को लॉलीपॉप दिलाएंगे। वाह, चलो बेबी को सीधा करते हैं। वाह, बेबी तो रो रहा है, बेबी तो चीजी खाने जाएगा। वाह, अरे ये कौन है, ये तो बेबी का भाई है। चलो इसके पास क्या क्या है। वाह, इसके पास तो लॉलीपॉप है जो कि बेबी को बहुत अच्छी लगती है। चलो बेबी, लॉलीपॉप खाओ। वाह, लॉलीपॉप बहुत मीठी है, मुझे बहुत मजा आ रहा है, मैं अब नहीं रहूँगा भैया। वाह, थैंक यू सो मच, मैं चैनल को सब्सक्राइब करूँगा। वाह भैया, थैंक यू सो मच, मैं खुश हूँ मम्मा। वाह, चलो चलो देखते हैं और क्या है। वाह, एक और लॉलीपॉप है। चलो चलो, ये लॉलीपॉप भी बेबी को देते हैं। वाह वाह, मेरे लिए एक और लॉलीपॉप। वाह, मुझे बहुत मजा आ रहा है। वाह, चलो और क्या है। वाह, ये तो टॉफी है, ये तो बच्चों की फेवरेट टॉफी है, ये तो बच्चों को बहुत अच्छी लगती है। चलो बेबी को ये भी दे देते हैं। वाह, वेरी नाइस, वेरी गुड। वाह, ये क्या है, ये तो जेम्स है। वाह, ये कितने अच्छे अच्छे कलर की है। चलो बेबी को देते हैं ये भी। वाह, ट्रक फुल हो गया, चलो ट्रक को लेके चलते हैं। वाह, वेरी नाइस, वेरी गुड। वाह, चलो ये सब किनको देंगे, ये सब इनको देंगे। वाह, चलो ये सब इसको दो, इस कुत्ते को दे देते हैं। चलो कुत्ते, तुम भी ये जेम्स खाओ। वाह, ये टोपी किसको दे, ये टोपी तो मछली खाएगी। वाह, अरे बतख तो गिर गया, चलो बतख को भी कुछ ना कुछ देते हैं। वाह, बतख तुम ये लॉलीपॉप खाना। वाह, बहुत बढ़िया। अरे ये बेबी भी लगता है कुछ खाएगा। चलो चलो, ये बेबी बोल रहे मेरी लॉलीपॉप दो, मुझे भी भूख लगी है, मैं लॉलीपॉप खाऊंगा। हाँ हाँ हाँ, मैं लॉलीपॉप खाऊंगा, मुझे लॉलीपॉप दे दो। अरे अरे, बेबी तो रो रहा है। चलो बेबी को लॉलीपॉप देते हैं, नहीं तो बेबी रोने लग जाएगा, बेबी को नींद नहीं आएगी, बेबी खाना नहीं खाएगा। चलो, वाह, लॉलीपॉप आज मीठी है भैया, थैंक यू सो मच। वाह वाह वाह, अरे बंदर मामा, चलो बंदर मामा को यहाँ बैठाते हैं। वाह, बंदर मामा केला खाता है, चलो बंदर मामा को केला देते हैं। वाह, वेरी नाइस, वेरी गुड। वाह, वेरी नाइस। अरे ये क्या है, ये तो पिगलू है। चलो पिगलू को ये लॉलीपॉप खिलाते हैं। वाह, बहुत मीठी लॉलीपॉप है, मैं खुश हो गया मम्मा। वाह, वेरी नाइस, वेरी गुड। चलो आगे चलते हैं, आगे क्या है अपने पास। वाह, अरे ये तो गाय है। चलो, अरे गाय गिर गई, चलो चलो सीधे करो गाय को। वाह, चलो गाय की गोली लगाते हैं। वाह डिस्को, वाह, अरे गाय तो मर गई। वाह, अरे ये कौन है, ये तो मुन्नू है। मुन्नू तुम क्या कर रहे हो। वाह, अरे मुन्नू तो हवा में उड़ता है। ओ नो, ये तो हवा में उड़ रहा है मुन्नू। मुन्नू तो हवा में उड़ता है। वाह, टिंग टोंग टिंग टोंग। अरे ये तो नाचता भी है, अरे ये तो नाच रहा है। वाह, डिन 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 डिन, हो वाह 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 वाह। अरे मुन्नू तो नाचता है, मुन्नू का भाई भी नाचता होगा। चलो, अरे ये भी हवा में उड़ता है। वाह, अरे ये भी नाच रहा है। वाह, ये कितना अच्छा डांस करता है। चलो इसको यहाँ बैठा देते हैं। अरे ये तो मुन्नू का घर है और मुन्नू का घर के पास में एक बेबी है। वाह, चलो इस बेबी को भी लॉलीपॉप देते हैं। वाह, लॉलीपॉप बहुत मीठी है। वाह, शुक्रिया मुझे देने के लिए मम्मा, मेरी मम्मा बहुत अच्छी है। वाह वाह, मुझे बहुत अच्छी लगी। वाह, अरे ये क्या है,
ये तो डॉग है। ओ नो, ये तो गर्दन को हिला रहा है, लगता है इसको भी भूख लगी है। चलो चलो इसको भी कुछ खिलाते हैं। वाह, चलो डॉग लॉलीपॉप खाओ बहुत अच्छे से। वाह वाह, मुझे भी लॉलीपॉप खाने को मिल रही है। वाह बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, मैं आज बहुत खुश हूँ। वाह वेरी नाइस। अरे ये कौन है? अरे ये कौन है? ये बेबी है, लगता है बेबी नाराज है, कुत्ते ने बेबी की लॉलीपॉप खा ली। चलो चलो बेबी को भी लॉलीपॉप खिलाते हैं, नहीं तो बेबी नाराज हो जाएगा। वाह, चलो बेबी लॉलीपॉप क्लियर करो, पूरी लॉलीपॉप खाना, बहुत अच्छे से खाना। वाह बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, वेरी गुड। वाह, अरे ये कौन है? ये तो छोटा बेबी है, छोटा बेबी रो रहा है। ओ नो, छोटा बेबी तो रो रहा है, छोटा बेबी रो रहा है, अब क्या करे? छोटे बेबी को दूध पिलाते हैं, बेबी रो रहा है। चलो बेबी को दूध पिलाते हैं। चलो बेबी, तुम्हारी ये रही बोतल दूध की। चलो बेबी, बेबी को दूध पिलाते हैं। चलो बेबी, तुम लेट जाओ और दूध पियो। वाह, बेबी दूध पी रहा है, बेबी दूध पी रहा है, पूरा दूध पीना। अरे दूध की बोतल खाली हो रही है। वाह, थैंक यू सो मच दूध पिलाने के लिए। वाह, अरे ये कौन है? ये तो डॉग है। ओह नो, इसके तो दांत भी है। ओह नो, ये तो भौंकता भी है, लगता है ये किसी को खाने वाला है। अरे ये किसको खा रहा है इसे? ओह नो, ये तो बेबी को खा रहा है। ओह नो, ओह नो, ये तो बेबी को मार दिया। ओह नो, बेबी तो मर गया। ओह नो, बेबी की चोट आ गई। चलो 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 बेबी को हॉस्पिटल लेके चलते हैं, बेबी को हॉस्पिटल लेके चलते हैं। 108 एम्बुलेंस में लेके जाएंगे। वाह, चलो बेबी हॉस्पिटल चलो, हॉस्पिटल चलो, हॉस्पिटल चलो। ओह वाह, वेरी नाइस। अरे एक और बेबी बीच में आ गया। चलो मैं इस बेबी के साथ खेल लेता हूँ, जितनी देर में मेरी चोट मिट जाएगी। वाह, वेरी नाइस, वेरी गुड। वाह, अरे तुम जूस पियोगे? मैं जूस पी रहा हूँ, तुम भी जूस पियो। हाँ हाँ, मैं भी जूस पीऊँगा, मेरी चोट आई है इसलिए मैं जूस पीऊँगा, जूस पीते ही मेरी चोट खत्म हो जाएगी। चलो तुम्हें दूध पिलाते हैं बहुत अच्छे से। वाह वाह, बेबी दूध पी रहा है। वाह, फ्रूटी जूस पी रहा है, मैंगो जूस पी रहा है। वाह बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। वाह, ओ कितने सारे खिलौने हैं मेरे पास। मुन्नू ये रहा, मुन्नू का घर ये रहा, मुन्नू का भाई ये रहा। वाह, ये डॉग है, ये डॉग तो गर्दन को हिलाता है। वाह, अरे गाय तो गिर गई। चलो चलो गाय को सीधा करते हैं। वाह, अरे ये तो शेर है, शेर को सीधा करो। चलो शेर तो गिर गए थे, चलो शेर सीधे हो गए। वाह, एक और बेबी को भी जूस पिलाते हैं। बेबी तुम जूस को क्लियर करो, जूस पूरा पीना। वाह, अरे बेबी जूस पी रहा है। वाह, वेरी नाइस, वेरी गुड। वाह वाह, ये क्या है? ये भी डॉग है। अरे ये तो भौंकता है, ये तो बहुत तेजी से चिल्लाता है। ओ नो, ये तो काट लेगा किसी को, इसको यहाँ रख देते हैं। वाह, चलो इस डॉग को मारते हैं। ओ नो, ये तो कुत्ता मर गया। वाह, वेरी नाइस। वाह, ये क्या है? वाह, ये तो रैबिट है। वाह, खरगोश क्या खाता है? खरगोश तो गाजर खाता है। वाह, खरगोश तो चलता भी है। चलो चलो खरगोश को चलाते हैं। वाह, ये तो चलता भी है। ओ नो, ये तो कुत्तों को खा रहा है। वाह, वो बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। वाह, ये क्या है? ये तो डक है, बतख है, ये बतख भी चलता है। वाह, ये कितना अच्छा चलता है। मम्मा मुझे सबसे अच्छा खिलौना कौन सा लगा? मुझे तो ये मुन्नू सबसे अच्छा लगा, ये तो हवा में भी उड़ता है। वाह, ये तो नाचता भी है। मम्मा मुझे ये खिलौना चाहिए, मम्मा मुझे ये खिलौना चाहिए रे बाबा। मम्मा प्लीज़ मुझे दिला दो मम्मा, मैं बहुत खुश हो जाऊंगा। मुझे तो ये मुन्नू पसंद लगा। वाह, मुन्नू का घर ये रहा, मुझे ये बेबी भी पसंद आया। वाह, अरे बेबी तो हंस रहा है, बेबी तो हंस रहा है। वाह, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, वेरी गुड। वाह, अरे बंदर मामा चलो चलो, मैं आज तुमको डांस दिखाता हूँ मेरा। वाह, अरे बंदर मामा तो डांस कर रहे हैं। वाह, बंदर मामा डांस कर रहे हैं, कितना अच्छा डांस कर रहे हैं। हाँ, टिंग टोंग टिंग टोंग टिंग टोंग टोंग। चलो बंदर मामा को केला खिलाते हैं, क्योंकि बंदर मामा ने डांस दिखाया है अपन को। वाह, चलो क्लियर करो, केले को क्लियर करो। वाह, चलो केले को तोड़ते हैं, आधा आधा खिलाएंगे, बंदर मामा से पूरा नहीं खाया जा रहा। चलो हम खाते हैं केला। वाह, बहुत अच्छा, वेरी नाइस, वेरी गुड। वाह, कितने सारे खिलौने, मजा आ गया खेलने में आज मेरे को। वाह,
बच्चों चैनल को सब्सक्राइब करना। ये मुन्नू आपका हो जाएगा। ये मुन्नू चाहिए तो आपको सब्सक्राइब करना है, काले बटन को दबाना है। बहुत बढ़िया, बहुत मजा आएगा खेलने में। वाह, अरे ये तो नाच रहा है। वाह, अरे ये तो हवा में भी उड़ता है। वाह, वेरी नाइस, वेरी गुड। एक और मुन्नू ये रहा। चलो मुन्नू को लॉलीपॉप खिलाते हैं। वाह वाह, कितने मीठे लॉलीपॉप है। मैं मेरे दोस्तों को खिलाऊंगा, मैं मेरे भाई को भी खिलाऊंगा। चलो मुन्नू के भाई को लॉलीपॉप खिलाते हैं। वाह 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 वाह, कितनी मीठी लॉलीपॉप है। मुझे बहुत मजा आया, मैं खुश हूँ। वाह, मुझे बहुत मजा आया।